हेलो गाइस, वेलकम टू ऑलराउंडर व्लॉग्स। गाइस आज हम लोग खेलने वाले स्लोपी बर्ड। आपने गाइस देख लिया, मुझे आपने पिछली वीडियो में नहीं बताया कि कैसी लगी। प्लीज़ मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, व्यू दें ताकि मैं आगे और भी वीडियो बनाऊं। कल शायद मेरी आए वीडियो टाइप्स ऑफ काइट फ्लायर व्लॉग आएगा। चलो 3 2 1 गो। गाइस आप लोगों को चैलेंज, आप इसमें इस स्लोपी बर्ड गेम में 10 से ज़्यादा मुझे करके दिखाएं, फिर मैं आपको मानूंगा। आप देख सकते हैं मैं कितना आगे चला गया। शिट मैन। चले गाइस, हमारी वीडियो यहाँ ख़त्म होती है। अल्लाह हाफिज़।